حضرت شعبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت کعب سے عرفہ میں ملے تو ان سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے تکبیر کہی جس سے پہاڑ گونج گئے۔ تب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم بنی ہاشم ہیں۔ تب حضرت کعب نے فرمایا کہ اللہ نے اپنا دیدار اور اپنا کلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان تقسیم فرما دیا ہے، تو موسیٰ علیہ سلام سے دو بار کلام کیا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رب کو دو بار دیکھا۔ حضرت مسروق کہتے ہیں کہ پھر میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا، آپ بولیں تم نے ایسی بات کہی جس سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے عرض کیا، پھر میں نے آیت پڑھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھیں۔ لقد رآ من آیات، کون سی آیات؟ اپنے رب کی کبریٰ بڑی نشانیاں دیکھیں۔ اللہ اکبر، تو آپ بولیں خیالات تمہیں کہاں لیے پھرتے ہیں؟ وہ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں جو تمہیں خبر دے کہ حضور نے اپنے رب کو دیکھا، یا جس کی تبلیغ کا حکم دیا گیا تھا اس میں سے کچھ چھپایا، یا حضور ان پانچ باتوں کو جانتے ہیں جن کے متعلق اللہ نے فرمایا کہ اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم اور اتارتا ہے بارش، تو اس سے بڑا بہتان باندھا۔ لیکن آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، ان کی اصلی صورت کبھی نہ دیکھی سوائے دو بار، ایک بار سدرۃ المنتہا کے پاس اور دوسری بار محلہ اجیاد میں ان کے 600 پر تھے جن کے کناروں نے آسمان بند کر دیے تھے۔ تو امام ترمذی نے سے روایت کی اور امام مسلم اور امام بخاری نے کچھ زیادتی اور کچھ اختلاف کے ساتھ روایت کی۔ ان دونوں کی روایات میں ہے، فرمایا میں نے حضرت عائشہ سے عرض کیا تو رب کا یہ قول کہاں پھر قریب ہوا، پھر دو کمانوں کی بلکہ اس سے بھی قریب تر، آپ بولی ہیں جبرائیل علیہ السلام ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مرد کی صورت میں آئے تھے، اور اس دفعہ آپ کے پاس اپنی اصلی صورت میں آئے جو ان کی اپنی صورت ہے، تو کنارہ آسمان بھر دیے۔ تو بہرحال اب ان تمام روایات میں بہت ساری باتیں ہیں جن کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اس میں پھر اس کی فہم میں پھر علماء کا اختلاف ہے۔ آپ بعض علماء کو دیکھیں گے وہ ایک رجحان پہ جاتے ہیں اور بعض کو دیکھتے ہیں وہ ایک رجحان میں جاتے ہیں۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس حضرت کعب سے عرفہ میں ملے تو ان سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے تکبیر کہی جس سے پہاڑ گونج گئے، یعنی یہ نویں ذی الحجہ ہوگی کہ حج کے دن حضرت عبداللہ ابن عباس کی ملاقات جناب کعب سے ہوئی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے حضرت کعب سے اللہ تعالیٰ کے دیدار کے متعلق پوچھا تو حضرت کعب نے سوال پر اتنی بلند آواز سے اللہ اکبر کہا کہ پہاڑ گونج گئے۔ کعب نے یہ سوال بڑا ہی اہم سمجھا۔ تو اب روایت کے اگلے ٹکڑے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے تب فرمایا کہ ہم بنی ہاشم ہیں، انا بنو ہاشم، یعنی ہم اہل بیت نبوت ہیں، ہم کوئی غلط یا ناممکن بات نہیں پوچھتے اور امت پر ہمارا احترام ضروری ہے۔ اے کعب، تم صرف تکبیر پر نہ ٹالو بلکہ جواب دو یہ کہ تم ہم سے جو چاہو پوچھو، انشاءاللہ ہم جواب دیں گے۔ خیال رہے کہ حضرت کعب احبار تابعی ہیں، پہلے یہود کے بہت بڑے عالم تھے، تورات شریف کے ماہر تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے سوال ان سے اس لیے کیا تھا کہ بذریعہ تورات ان سے تائید کرائیں۔ تو اب جو اگلی بات انہوں نے کہی، تب حضرت کعب نے فرمایا کہ اللہ نے اپنا دیدار اور اپنا کلام محمد مصطفیٰ اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان تقسیم فرما دیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے دو بار کلام کیا، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار وادی ایمن میں رب سے کلام کیا عطاء نبوت کے وقت، اور دوسری بار کوہ طور پر حضرت احبار نے یہ تورات شریف سے نقل کر کے بتایا۔ اور یوں پھر معلوم ہوا کہ حضور کے دیدار کا ذکر تورات شریف میں بھی تھا۔ خیال رہے کہ مرتین سے شخصی بار جو ہے یہ مراد نہیں بلکہ نوعی بار مراد ہے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے طور پر رب سے بارہا کلام کیا، مگر یہ کلام تھا ایک ہی نوعیت کا، اور وادی ایمن میں عطاء نبوت کے وقت کلام کیا اور وہ دوسری نوعیت کا کلام تھا۔ اچھا، اگلی بات جو اس روایت میں آتی ہے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کو دو بار دیکھا۔ اس پر میں آپ کو بڑی تفصیل سے پچھلے درس میں بتا
बता चुका हूँ, यानी दुनिया में रब से बिलावास्ता कलाम तो मूसा अलैहिस्सलाम की खुसूसी सिफत है, और मेराज में अल्लाह को आंखों से देखना ये हुजूर की खुसूसी सिफत है, वरना हुजूर ने मेराज में रब का दीदार भी बार बार किया है। इससे कलाम बारी तआला में भी आता है, फऔहा इला अब्दिही मा औहा। अल्लाहु अकबर। अब अगला जो जुमला है ना इस रिवायत में, उस पर आते हैं कि हज़रत मसरूक़ कहते हैं कि मैं हज़रत आयशा के पास गया और मैंने अर्ज़ किया क्या हुजूर ने अपने रब को देखा है। गालिबन हज़रत मसरूक़ वहाँ मौजूद थे जब हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और हज़रत काब हबार के दरमियान गुफ्तगू हुई, जिसमें साबित किया गया कि हुजूर ने रब को देखा है। तो आपने इसकी तस्दीक के लिए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से करानी चाहिए, तो इसलिए सवाल ले उनके पास लेके गए। हज़रत मसरूक़ जो हैं ये भी ताबई हैं, तो और इमाम शौबी जो कि इसके रावी हैं इनके उस्ताद हैं। तो अब उसके बाद जब वहां पहुंचे हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास, तो आपने कहा कि भाई तुमने तो ऐसी बात कही है जिससे मेरे रोंगटे खड़े हो गए, यानी तुम्हारे सवाल से मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए हैं, भला हुजूर रब को कैसे देख सकते हैं। ख्याल रहे कि जनाब उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिस्मानी मेराज का इनकार फरमाती हैं, फिर वो दीदार इलाही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कैसे मान सकती हैं। ये दीदार तो मेराज का एक हिस्सा है, ये दोनों इनकार इनके इज्तिहाद से हैं, इन्हें दीदार और मेराज की रिवायात भी नहीं पहुंची, या उलमा ये लिखते हैं ये वाकयात तो आपके हुजूर की ज़ौजियत में आने से पहले के हैं, या फिर उस पर बाज़ उलमा ये भी इज्तिहाद पेश करते हैं कि अम्मा आयशा किसी और मेराज की बात कर रही हों। बहरहाल इसलिए आपने कोई हदीस इस पर पेश नहीं की, बल्कि आपने अपना इज्तिहाद बयान किया। देखें ना, जब सहाबा कराम बाज़ मामलात में अपना इज्तिहाद बयान फरमाते और बाज़ मामलात में हदीस बयान फरमाते और फिर अपने इज्तिहाद को बयान करते, तो यानी कि अपने इज्तिहाद को किसी हदीस पर बेस करते, या उन्होंने अपना इज्तिहाद बयान किया उसको कवी करने के लिए कोई रिवायत नहीं पेश की। इसलिए कहा मैंने अर्ज़ किया, फिर मैंने ये आयत पढ़ी कि हुजूर ने अपने रब की बड़ी निशानियाँ देखी हैं, और उसमें कुबरा लफ्ज़ है, बड़ी निशानियाँ देखी हैं। तो अब जब अम्मा आयशा के सामने मैंने ये बात रखी, इस सूरह नजम की आयत पेश की जिनमें यह है कि वलक़द रआहु नज़लतन उख्रा, सिर्फ ये आयत पेश न फरमाई, सिर्फ इस आयत से इनका मंशा पूरा ना होता कि यहाँ आयत रब देखने का जिक्र है ना कि रब को देखने का। तो फिर उसके बाद जब ये बात सारी रखी, तो फिर कहीं जो तुम्हें खबर दे कि हुजूर ने अपने रब को देखा है जिसकी तबलीग का हुक्म दिया गया है, तो इसमें से कुछ छुपाया। तो अब ये भी एक बात रखी उन्होंने, और दूसरी कि आप बोलें कि ये ख्यालात तुम्हें कहाँ लिए फिरते हैं, वो तो हज़रत जिब्राइल है। तो अब इसके अंदर बीबी आयशा ने सूरह नजम की आयात यह बताई जा रही थी, तो कि जहाँ हज़रत जिब्राइल मुराद नहीं, अल्लाह ताला का दीदार ही मुराद हो सकता है, कि आयात जो है ये पिछली आयत जो है ना अल्लामा शदीदुल क़ुवा, इस शदीदुल क़ुवा से मुराद अल्लाह है कि इसने हुजूर को कुरान सिखाया कि जिब्राइल ने अर्रहमान व अल्लमल कुरान, आगे है फ़ाओहा इला अब्दिही मा औहा, कि हुजूर अल्लाह के बंदे हैं ना कि जिब्राइल के, जबकि अब्दहू का जो ज़मीर है वो रब की तरफ ही है, तो सारी ज़मीरें जब रब की तरफ हैं तो थुम्मा दना फतदल्ला भी रब ही है, तो इससे लेकर वाला क़तरआहु नज़लतन उख़्रा तक ये सारी ज़मीरें जो हैं वो सारी जो हैं ज़मीरें वो शदीदुल क़ुवा की तरफ है, यानी रब की तरफ है। ऐसा कैसे हो सकता है कि कलाम मुनक़ता हो और ज़मीर बदल जाए, ज़मीर सारी की सारी रब की तरफ जाती हैं। तो इन आयात से जिस्मानी मेराज और रब का दीदार दोनों साबित हैं। बहरहाल उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इज्तिहाद यूं किया, और सहाबा ने लेकिन आपकी इस तफसीर को कबूल नहीं किया। यह आपका एक इनफरादी इज्तिहाद था, सहाबा का इससे मुख्तलिफ राय थी। बहरहाल तो आपने इसको यूं बयान किया, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग शरई अहकाम में से कोई हुक्म किसी से ना छुपाया, सब पहुंचा दिए। इसलिए मिम अमरा भी फरमाती हैं कि रहे रमूज व इसरार व अगियार से ज़रूर छुपाए, मुतशाबहात की तफसीर ना बताई। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं जैसा कि हुजूर से एक बर्तन इल्म का मुझे वो मिला कि अगर मैं जाहिर करूँ तो मेरी गर्दन मार दी जाए। अल्लाहु अकबर। ये वो इसरार है जो अफसोस के साथ कुछ लोग जो इल्म तसव्वुफ से भी वाकिफ़ नहीं है और दूसरे इल्म इसरार से भी वाकिफ़ नहीं है और दीन में भी इंजीनियरिंग करते रहते हैं, उन्होंने फिर इन अहादीस के अलग ही मानी बयान किए हैं जो सलफुस सालेहीन से साबित हैं ना आइम्मा व मुहद्दिसीन से साबित हैं, उनकी महदूद अक़ल शरीफ की पैदावार है। तो बहरहाल एनीवे आगे बढ़ते हैं। फिर इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पांच बातों को जानते हैं जिनके मुताल्लिक़ अल्लाह ने
ये फरमाया कि सिर्फ अल्लाह ही के पास इल्म है, क़यामत का इल्म और बारिश का और ये तमाम मामलात। तो ये जो अगला जुमला बीबी आयशा ने फरमाया, यानी हुजूर अनवर ये पांच चीज़ें बग़ैर तालीम इलाही नहीं जानते हैं। अहले सुन्नत का इसमें यह मौक़िफ़ है कि हाँ अल्लाह की तालीम से जानते हैं। चुनांचे आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हुजूर से पूछा कि हम अज़वाज में से पहले हुजूर से कौन मिलेगा, तो किसकी वफ़ात पहले होगी? तो फरमाया लंबे हाथ वाली, यानी इसका ताल्लुक एक ऐसे अमर से था जो आने वाली ज़िंदगी में होगा ना। यानी हज़रत ज़ैनब इन्हें उम्मुल मोमिनीन ने पूछा कि या रसूल अल्लाह किसकी नेकियाँ आसमान के तारों के बराबर हैं? तो हज़रत आयशा ने ही पूछा, तो फरमाया उमर की। तो हुजूर ने जंग बदर से पहले खतूत खींच कर बता दिया कि कल फ़लाँ काफिर यहाँ मारा जाएगा, कल फ़लाँ काफिर यहाँ। ये लिहाजा ये हदीस उन हदीस के ख़िलाफ़ नहीं, इनकी तहकीक जो है फिर उलमा ने बाज़ाब्ता की है। तो मैं इसको आपके सामने मुख्तसरन यहाँ रख रहा हूँ। इस पर मैं आपको पहले लंबे दुरूस पहले दे चुका हूँ, इसलिए यहाँ इख्तसार कर रहा हूँ कि भाई हर दर्स में फिर एक ही बात पलटा पलटा के बार बार वही तफसील बयान की जाए तो फिर दर्स भी तवालत में आता है और वो लोग जो दुरूस सुनते रहे हैं या काफ़ी अरसे से सुन रहे हैं, जुड़े हुए हैं, उनको फिर आगे की भी इंफॉर्मेशन मिले। बहरहाल फिर उसके बाद इस रिवायत में जो अगला नुक्ता जो है जिसके ऊपर बात की गई है कि एक बार सिदरतुल मुंतहा कि भाई आपने हज़रत जिब्राइल को जो देखा उनकी असली सूरतों में, तो दो बार देखा। ये अम्मा आयशा का ही कलाम जारी है कि एक बार तो सिदरतुल मुंतहा के पास और दूसरी बार मोहल्ले अजियाद में, और इनके 600 पर थे जिन्होंने सारे आसमान को भर दिया था। तो अब इससे मुतालिक उलमा ये कहते हैं कि अजियाद जो है ये मक्का मुकर्रमा का एक मशहूर मोहल्ला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाकई जिब्राइल अमीन को दो बार इनकी असल शक्लों में देखा था, इस पर तमाम उम्मत का इत्तेफाक है। मगर गुफ्तगू इसमें है कि सूरह नजम में ये ही दीदार जिब्राइल मुराद है या दीदार इलाही। तो जमहूर साहबा और आम मुसलमानों का कौल यह है कि इस आयत में दीदार इलाही मुराद है, ना कि दीदार जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अच्छा, अब आ जाते हैं इसी रिवायत के अगले नुक्ते की तरफ, जिसमें अम्मा आयशा फरमाती हैं, बल्कि बुखारी और मुस्लिम में जो ज़्यादती है अल्फाज की उसको भी ज़रा देख लेते हैं, और कुछ इख्तलाफ के साथ यह है कि वो कहते हैं कि हज़रत मसरूक के मैंने अम्मा आयशा से अर्ज़ किया तो रब का ये कौल कहाँ कि फिर करीब हुआ, फिर दो कमानों की, यानी वो जो है ना कि थुम्मा दना फतदल्ला फ़काना काबा कौसैनी औ अदना, तो फिर करीब हुआ फिर वो दो कमानों की, बल्कि इससे भी ज़्यादा करीब तर। तो आप बोलिए जिब्राइल हैं जो हुजूर के पास मर्द की सूरत में आए थे। तो अगेन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा का ये इज्तिहाद जो है, उन्होंने इन तमाम आयात को उन्हीं मामूल पर महमूल किया, और हज़रत जिब्राइल हज़रत दहिया कलबी की शक्ल में आते थे, जो मैं आपको सीरत नबी में कई दफ़ा बता भी चुका हूँ। हज़रत दहिया कलबी बड़े खूबसूरत आदमी थे, बाज़ उलमा ने तो ये तक लिखा है किताबों में कि अल्लाह ने उनको इतना हुस्न जमाल दिया था कि अपने चेहरे पर कपड़ा डाल के रखते थे कि कहीं कोई औरत मुझे देखकर फितने में मुब्तला ना हो जाए, इतना एहतियात था साहबा में। यहाँ तो हमारे यहाँ किसी के घर में कोई खूबसूरत लड़का पैदा हो जाए तो वो कहते हैं इसे हीरो बना दो ताकि सारी दुनिया देखे और सारा जहान फितने में मुब्तला हो जाए, है ना। अब तो सोच ही अलग है हमारी, अल्लाह हिदायत दे और क्या कह सकते हैं। बहरहाल तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इन्हीं की शक्ल इख्तियार करके आते थे। तो अब हज़रत दहिया कलबी से मुतालिक मुझे एक बात याद आई, जब आते थे ना वो सरदार आदमी थे, कई ख़ानदानों के उनके ज़ेरे असर थे, वो सारा के सारा कबीला मुसलमान हुआ। तो बहरहाल तो वो हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के लिए ये कोई मीठी चीज़ ले आते थे, खजूर वगैरह ये वो। तो एक दफ़ा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए तो हज़रत हसन तो बच्चे थे, हज़रत हसन यही समझे कि ये दैया है, तो हज़रत जिब्राइल का हाथ पकड़ के कहने लगे, झटकने लगे ना जैसे छोटे बच्चे होते, पकड़ लिया कि भाई वो जो मीठी चीज़ आप देते थे दो। तो हुज़ूर ने फरमाया माँ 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 छोड़ो हसन छोड़ो, ये जिब्राइल है, ये दैया नहीं है। तो बहरहाल तो हज़रत दहिया कलबी जो है उनकी शक्ल में भी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे। और अब जो इसका जो आखिरी नुक्ता इस रिवायत का कि इस दफ़ा आपके पास अपनी असली सूरत में आए जो इनकी अपनी सूरत है तो किनारा आसमान भर दिए। तो फिर ख़ुलासा ये है कि हज़रत उम्मुल मोमिनीन हुजूर के दीदार इलाही का इनकार फरमाती हैं, बस ख़ुलासा ये है, क्योंकि आप जिस्मानी मेराज के कायल नहीं हैं। बाद सहाबा ने दिल से दीदार माना है, इस पर मैं आपको सीरत नबी में और पूरी एक मेराज की प्लेलिस्ट बनाई है, बल्कि मैंने आप अगर चैनल में प्लेलिस्ट में जाके चेक करें तो एक प्लेलिस्ट है मेराज के नाम की, उसमें सीरत नबी में भी जो मैंने इसरा और मेराज कवर किया है वो भी है, और उसके अलावा जो बातें उन दुरूस में उस वक्त कवर नहीं की वो भी तवील से कवर बड़ी तवालत से कवर हुई हैं। हो सकता है आपको वो सुनने में तमाम दुरूस 5-6 घंटे निकल जाएँ या ज़्यादा कम ऐसी, लेकिन यह कि काफ़ी तफसील से वहाँ है, तो इसलिए मैं यहाँ खुलासतन बयान कर रहा हूँ।
ताकि आप फिर वो दुरूस सुने। मसला क्या होता है कि लोगों को दर्स भी दे दूँ तो कहते हैं दोबारा वही बात बताएं। फिर दोबारा वही बात बताना बनता नहीं ना, क्योंकि एक चीज़ आपको तवील बता दी गई, आप वो सुन लें, कि तो सुनना भी नहीं है, आप दोबारा वही बात बताएं। तो एनीवे आप वो दुरूस सुने, जिस जिसको शौक़ है तफसील से जानने का, तो उसके अंदर तमाम मामलात मौजूद हैं। तो बहरहाल खुलासा ये है, जैसा मैंने आपसे जिक्र किया कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा का इज्तिहाद के हुजूर के दीदार इलाही को का इनकार फरमाती हैं। आप जिस्मानी मेराज के कायल नहीं हैं, बाद सहाबा ने दिल से दीदार माना है, मगर आम सहाबा और सारे बाद के मुसलमानों का इस पर इत्तेफाक है कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब को अपनी आँखों से देखा, इसी तरह के दिल होश में रहा और ऐसा टिकटिकी बांध कर देखा कि पलक भी ना मारा। मा ज़ागल बसरु वमा तगा, अल्हम्दुलिल्लाह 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 सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आज के दौर में भी ऐसे लोग मिलते हैं जिनका ताल्लुक़ जो है आप समझ लें मुख्तलिफ़ दूसरे मकतबा फ़िक्र से हैं, हमारे मकतबा फ़िक्र अहले सुन्नत से नहीं, सुन्नी हजरात नहीं हैं। तो बहरहाल उनके यहाँ भी वो बीबी आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा ही की बात के कायल हैं। वो यही कहते हैं कि जिस्मान में ये जो मेराज है वो जिस्मानी नहीं था बल्कि रूहानी था, और उस उनके लिए फिर मैं एक ही पॉइंट उठाता हूँ, अगर रूहानी सफ़र तो हमारी और आपकी रूह भी रात को ख्वाब की सूरत में करती है, आप किसी को सुबह उठकर कोई ख्वाब की बात बताएं कि भाई रूहानी तौर पर मुझ पर अल्लाह ने करम किया कि मैंने यहाँ पर बैठा हूँ शिकागो में, यहाँ पे बैठा हूँ न्यूयॉर्क में, और मक्का मुकर्रमा बैतुल्लाह का तवाफ़ करके आ गया हूँ, तो कोई आपकी बात का इनकार नहीं करता। बेवकूफ़ से बेवकूफ़ आदमी भी इनकार नहीं करता। बहुत हुआ तो ये कहेगा कि नहीं पता नहीं भी ख्वाब सच्चा है कि नहीं है, बस यही कहेगा ना, ये तो नहीं कहेगा कि ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन वहाँ तो अबू जहल एंड कंपनी तो बिल्कुल उलट कहते हो ही नहीं सकता, कहते हैं एक रात में हो आया, ऐसे कैसे हो सकता है। तो जब रात में हो आया का क्या मतलब है कि ख्वाब की बात है ही नहीं, भाई ख्वाब पे कौन झगड़ा करता है, वो भी इतना कि मानने से इनकार कर दे और फिर बाज़ाब्ता कमेटी बिठा के बैठे और बताएं कि भाई आप बताएं कि आप मस्जिद अक्सा में गए थे, वहाँ खिड़कियाँ कितनी हैं, दरवाजे कितने हैं, कहाँ कहाँ हैं, ये तफसील तो कोई नहीं पूछता। आप कहें कि भाई मैं बैतुल्ला कल होके आया हूँ, तो कोई ये तो नहीं पूछता ना, अच्छा जी आपने फला चीज़ देखी, कौन से दरवाजे से दाखिल हुए थे, अच्छा कितने दरवाजे हैं, बाप फहद से दाखिल हुए थे कि बाप अब्दुल अज़ीज़ से दाखिल हुए थे, अच्छा वहाँ पे ये चीज़ वो चीज़, ये तो नहीं पूछता ना, कोई ख्वाब की बात है। तो इतनी तफसील पूछना इस बात को जाहिर करता है कि बात ख्वाब की बात तक महदूद नहीं है। अच्छा, अब आ जाएं रिवायत हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास व हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैह, मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है बुखारी और मुस्लिम की, कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद से रब के इस फरमान के बारे में जो पूछा गया ना कि दो कमानों का फ़ासला या इससे ज़्यादा, फ़कान क़ाबा क़ौसैन व अदना, और रब के इस फरमान के बारे में कि इन्हें के नहीं झुटलाया दिल ने कि माँ कदब अलफुआ दुमारा, और फिर ये कि रा मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, इसके बारे में भी रब की बड़ी बड़ी निशानियाँ देखी। तो काला फ़िहा कुल्लुहा जिब्राईल अलैहिस्सलाम, और उन्होंने कहा कि भाई हुजूर ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा जिनके 600 बाजू थे, और मुस्लिम और बुखारी शरीफ की मुत्तफ़क़ुन अलैह ये रिवायत है। अब इसमें जो एक दो पॉइंट हैं वो देख लेते हैं। क़ाबा क़ौसैन से मुतालिक सूफिया कलाम फरमाते हैं कि दो कमाने मिलकर दायरा बन जाता है जिसके बीच में मरकज़ होता है, जब किसी से मुआनिका किया जाए गले लगाया जाए तो दोनों हाथों का दायरा इसकी पीठ पर बनाते हैं और इसे गले लगाते हैं, मुसाफहे में क़द्रे दूर की मुलाकात होती है मगर मुआनक़े में इत्तिसाल की मुलाकात होती है। नूर इलाही रहमत इलाही ने इस रात अपने महबूब को अपनी आगोश में इस तरह लिया कि रहमत खुदावंदी दायरा थी और महबूब इसका मरकज़, कि हर तरफ रफ़ की रहमत इसका नूर, बीच में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का ज़ुहूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो एक तावील तो सूफिया के यहाँ इसकी ये आती है, मुश्किल तावीलात होती हैं बाज़ दफ़ा सूफिया की, वो अगर आपको फ़हम व इदराक के तसव्वुफ़ ना हो, नूर इलाही से मारिफत ना हो, मुकाम मोहम्मद मुस्तफ़ा की खबर ना हो, तो बात समझ में नहीं आती। और यही होता है कि जब जो साहिबान काल हैं, जब उन पे हम साहिबान हाल का बयान करते हैं तो वो बिदक जाते हैं, वो समझ नहीं आती उन्हें। बहरहाल इसलिए मैं ज़्यादा बात नहीं करता इस पर, छोटा आदमी हूँ कोई बात कर जाऊँ। बहरहाल एनीवे आपके सामने एक पॉइंट रख दिया मैंने। अच्छा, दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये भी एक बयान कर दूँ कि यानी इन आयात में सारी ज़मीर वो कहते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तरफ है, वो हुजूर से करीब हुए, उन्हें हुजूर ने देखा,
वही दो कमानों के बराबर हुए। लेकिन इस तफसीर में मुश्किल ये होगी कि इन आयात में आयात जो आती है ना, फाउहा इला अब्दिही मा औहा, अब्दिही की ज़मीर तो हुजूर की तरफ नहीं लौट सकती, क्योंकि हुजूर तो अल्लाह के बंदे हैं ना कि जिब्राइल के। तो वो आयात बता रही हैं कि सारी ज़मीरें अल्लाह की तरफ हैं। जैसे अल्लामहू शदीदुल क़ुवा में बयान फरमाया कि हम अभी कुछ पहले इसकी आपको मैं बयान कर चुका हूँ कि अल्लाह ही है वो शदीदुल क़ुवा जिसने इन्हें तालीम दी है। बहरहाल इस पर फिर और तहकीक मुख्तलिफ उलमा ने की है। एनीवे तो एक इसकी फिर तफसीर करेंगे ना कभी, तो फिर इंशाअल्लाह ताला फिर और तफसीलात में मुख्तलिफ अक़वाल में जाऊँगा। अच्छा, फिर इसी तरह तिर्मिज़ी की रिवायत में फरमाया दिल ने ना झुटलाया जो देखा, जो दिल ने मा कदब अल फुआदु मारा, तो قال را رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل في حلة من رفرف, तो उसके बाद फरमाया कि ये जो आया मुबारक है ना, तो हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील को बारीक रेशम के जोड़े में देखा कि उन्होंने आसमान और ज़मीन को भर दिया था। और तिर्मिज़ी और बुखारी की रिवायत में है कि रब के इस फरमान के मुतालिक बेशक रेशमी जोड़े में देखा कि उन्होंने आसमान और ज़मीन के दरमियान को भर दिया था। और बुखारी की रिवायत में इस आयत के मुतालिक है कि बेशक अपने रब की बड़ी निशानियाँ देखी। फरमाया आपने बारीक सब्ज़ रेशम देखा जिसने आसमान का किनारा भर दिया था। और हज़रत मालिक इब्ने अनस से जो बारी ताला का ये जो कौल है इला रब्बिही नाज़िरा के मुतालिक पूछा गया, कहा गया कि एक कौम कहती है कि लोग रब के सवाब को देखेंगे। इमाम मालिक ने फरमाया झूठ कहा, और इस फरमान बारी से जारी है कि खबरदार वो इस दिन अपने रब से हिजाब में होंगे। इमाम मालिक ने फरमाया कि क़्यामत के दिन लोग अल्लाह ताला को अपनी आँखों से देखेंगे। फरमाया अगर क़्यामत के दिन मोमिन अपने रब को ना देखते तो अल्लाह ताला कुफ्फार को हिजाब से आर ना दिलाता। इसने फरमाया कि वो इस दिन अपने रब से हिजाब में होंगे। अब इसमें मुख्तलिफ नुकात हैं, बाज़ी दफ़ा क्या होता है कि बात मुख्तसर बयान की जाती है, खोलनी पड़ती है। अच्छा, अब जो ये नुक्ता मैं आपके सामने बयान करने लगा हूँ कि रफ़रफ जो यहाँ पे बयान हुआ है ना, ये जो के हुजूर ने फरमाया, ये हज़रत ये जो तिर्मिज़ी शरीफ की जो रिवायत है कि रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल फ़ी हुल्लतिन मिन रफ़रफ़िन, ये जो रफ़रफ़ जो है ना, इसके मुतालिक ज़रा बता दूँ मैं आपको कि रफ़रफ़ जमा है, इसका वाहिद है रफ़रफ़ा, और दूसरी जमा है ना इसकी रफ़ारफ़। इसके लफ्ज़ी मानी क्या है? बिस्तर। तो रफ़ फरमाता है जैसे कि कुरान करीम में मुत्तकीन अला रफ़रफ़िन खुदर। अच्छा, हज़रत जिब्राइल के पर फैलाने पर वसी बिस्तर महसूस हुए थे, इससे रफ़रफ का लफ्ज़ फरमाया। तो अब परिंदे के पर को कहते हैं, लिबास के जोड़े नरम कपड़े वगैरह को भी, ये भी रफ़रफ के मानी में आता है। यहाँ रफ़रफ बमानी सब्ज़ है, क्योंकि साथ ही हुल्ले का भी ज़िक्र है। अच्छा, फिर जो अगली बात यहाँ पर पेश की जाती है ना इन रिवायात में, फरमाया कि आपने बारीक सब्ज़ रेशम देखा जिसने आसमान का किनारा भर दिया था। तो अब खुलासा कलाम इस ये है कि दीदार इलाही के मुतालिक सहाबा कराम के तीन अक़वाल हैं। एक ये कि मेराज में या कभी और दीदार मुतलक़न ना हुआ, ये कौल हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा का है कि भाई मेराज में भी या कभी और दीदार मुतलक़न ये हुआ नहीं। और एक कौल ये है कि दिल से रब को देखा ना कि आँखों से, यानी बसीरत से देखा, बसारत से नहीं देखा, ज़ाहरी आँख से नहीं देखा, बातनी आँख से देखा। यह कौल हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद की तरफ मंसूब है, जैसा कि इस रिवायत में भी बड़ा ज़ाहिर है। अच्छा, तीसरा एक ये है कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आँखों से रब का दीदार किया, ये आखिरी कौल जो है जमहूर साहबा का है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से यही मरवी है, वो सूरत व नजम की आयात की तफसीर में यही फरमाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर पहले इस दीदार के मुनकिर थे, फिर बाद में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के कौल की तरफ रुजू फरमाया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने इस इनकार की कोई दलील नहीं दी, सिर्फ अपने इज्तिहाद से उन्होंने इस पर इनकार किया। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने का ये जो फरमान सिर्फ इज्तिहाद से नहीं है, बल्कि किसी रिवायत की बिना पर ही उन्होंने ये कहा है। एनीवे, तो उलमा ने इसकी एक तहकीक ये पेश की है। अच्छा, इसी तरह इसमें जो एक और पॉइंट मैं आपसे ज़िक्र करना चाहता हूँ वो ये है कि मोतज़िला जो लोग थे, एक फ़िरका गुज़रा है, उसके बाज़ कॉन्सेप्ट्स जो हैं अब भी बाज़ गुमराह फ़िरक़ों में नज़र आते हैं। तो मोतज़िला हो गए या ख़वारिज हो गए, उनको तो आप जानते हैं आज भी ज़िंदा है ख़वारिज किसी ना किसी फॉर्म में, और रहेंगे ता क़यामत, और फिर इनका सद्दबाब होगा। बहरहाल एनीवे, तो ये जो ख़वारिज हैं या मोतज़िला हैं, ये दीदार इलाही के इनकारी हैं कि जन्नत में किसी को रब का दीदार नहीं होगा। उनका ये कौल है
وہ ہی حضرت امام مالک کے سامنے پیش کیا گیا کہ وہ اس آیت کے یہی معنی کرتے ہیں, اور یہ تاویل نہیں تحریف ہے, اس کو علماء کہتے ہیں. یعنی اس کے اندر اگر جو اگلا نقطہ فرمایا گیا ہے نا کہ امام مالک نے فرمایا کہ جھوٹ کا وہ اس فرمان باری سے جا رہے ہیں کہ خبردار وہ اس دن اپنے رب سے حجاب میں ہوں گے, تو امام مالک نے یہ جو فرمایا نا, تو یعنی اگر اس آیت میں دیدار الہی سے مراد اللہ کا ثواب دیکھنا ہے تو اس آیت کے کیا معنی کریں گے کہ کفار رب سے حجاب میں ہوں گے, جس سے معلوم ہو رہا ہے کہ مومنین حجاب میں نہیں ہوں گے, تو اس کا دیدار کریں گے. تو یہی امام مالک کا موقف تھا, اسی لیے انہوں نے الی ربھا ناظرہ کے متعلق یہی فرمایا کہ بھائی اگر اس سے مراد صرف ثواب ہی ہے تو یہ بات پھر پوری طور پہ صحیح معنوں میں کھلتی نظر نہیں آتی. اور جہاں تک یہ کہ قیامت کے دن لوگ اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, فرمایا اگر قیامت کے دن مومن اپنے رب کو نہ دیکھتے تو اللہ کفار کو حجاب سے عار نہ دلاتا. تو یہی نقطہ ہے جس پر بیان کیا گیا. تو خلاصہ کیا ہوا کہ جیسے جنتیوں کے لیے دیدار الہی ساری نعمتوں سے افضل و اعلیٰ نعمت ہے, ایسے ہی دوزخیوں کے لیے دیدار سے محرومی سارے عذابوں میں سے سب سے بدتر عذاب ہوگا کہ آج اپنے خالق و مالک کے دیدار سے بھی محروم کر دیے گئے. اسی کو ہے نا, یہی تو ہے رجیم, رحیم کا الٹ رجیم ہے. جو جن پر رحمت ہوئی انہیں دیدار نصیب ہو گیا, جنہیں رحمت سے دور کیا انہیں دیدار سے بھی دور کر دیا. اچھا, اسی طرح جو آخری نقطہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ فرمایا کہ وہ اس دن اپنے رب سے حجاب میں ہوں گے. تو یہاں اس دن سے مراد یا دوزخ میں کفار کے داخلے کے بعد کا دن ہے, اس دن کی انتہا کبھی نہیں, تب تو آیت بالکل ظاہر ہے. اور اگر قیامت کا دن مراد ہے تو مطلب یہ ہے کہ رب کی نظر کرم سے حجاب میں ہوں. بہرحال درس تھوڑا طویل ہو رہا ہے, لیکن ایک روایت اور لے لیتے ہیں, آخری روایت آج کے درس کی, پھر انشاءاللہ تعالی درس کا اختتام کریں گے. یہ حضرت جابر سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کہ جنتی لوگ اپنی نعمتوں میں ہوں گے کہ اچانک ان کے سامنے ایک نور چمکے گا اور یہ اپنا سر اٹھائیں گے تو اچانک اللہ تعالیٰ ان پر ان کے اوپر سے توجہ فرمائے گا, فرمائے گا تم پر سلامتی ہو اے جنت والوں, سلام علیکم یا اہل الجنہ. قال, فرمایا یہی ہے وہ رب کا فرمان ہے کہ سلام کا کلام ہوگا مہربان رب کی طرف سے. یعنی قرآن میں آتا ہے نا سلام قول من رب الرحیم, تو سلام کا کلام ہوگا مہربان رب کی طرف سے. فرمایا پھر ان کی طرف نظر فرمائے گا, وہ رب کو دیکھیں گے. فینظر الیہم وینظرون الیہ, دیکھیں گے اپنے رب کو, جب تک رب کو دیکھتے رہیں گے کسی نعمت کی طرف اور التفات نہ کریں گے, یہاں تک کہ ان سے حجاب فرمائے گا اور اس کا نور باقی رہے گا. ابن ماجہ کی یہ روایت ہے. یعنی کہ اس میں تین چار نکات ہیں, اس پر بات کر لیتے ہیں کہ یعنی کہ جنتی لوگ مشغول ہوں گے اپنے اہل خانہ میں, جنت کی نعمتوں میں خدام خدمت کر رہے ہوں گے, دیگر نعمتوں میں مشغول ہوں گے, کہ ایک نئے قسم کا نور اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. حور کا نور بھی دیکھ چکے ہوں گے, بیوی کا نور بھی دیکھ چکے ہوں گے, باقی او جنت میں پہلا دیدار ایک ایسا نور ہوگا, یہ نور اس کی تجلی کی جھلک ہوگی. خیال رہے کہ اللہ تعالیٰ سمت سے یعنی اوپر نیچے ہونے سے پاک ہے, اس کا اوپر تجلی فرمانا جو حدیث کے جو ظاہری الفاظ ہیں, اذ سطع نور فرفع رؤوسهم, اللہ اکبر, تو اب یہ اوپر تجلی فرمانا ایسے ہوگا جیسے موسیٰ علیہ السلام پر طور سے تجلی فرمانا یا وادی سینا میں درخت پر سے کلام فرمانا, کہ طور اور درخت تجلی گاہ الہی تھے نہ کہ اس کا مکان. تو اب اسی لیے جو ہے یہاں پر اسی طرح کے الفاظ جو ہے وہاں استعمال ہو رہا ہے, اس کا علماء نے یہی تشریح کی ہے. اچھا, پھر جو اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے رب کی طرف سے خوشخبری ہے کہ تم ہمیشہ ہر آفت سے سلامت ہو, یہ اظہار کرم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی طرف یہ نسبت نہ کی جائے معاذ اللہ کہ سلام قول من رب الرحیم, کہ تم پر سلامتی ہو اے جنت والوں, معاذ اللہ, یعنی دعا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تو دعا مانگنے سے پاک ہے, اس کی معنی ہے کہ تم پر سلامتی ہے یا تم پر سلامتی ہو. عرب میں یہ دعائیہ کلمہ جو ہے نا یہ اظہار محبت کے لیے بھی کہے جاتے تھے, اس لیے ضروری ہوتا ہے نا جب علماء حدیثوں کی تشریح کرتے ہیں تو بہت سارے زاویوں سے معنوں میں اور تشریحات کو کور کرتے ہیں, اس لیے اس پوائنٹ کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. اچھا, ایک اور جو اس کے اندر پوائنٹ ہے, جیسے مرقات نے فرمایا کہ یہ وہ معمولی درجے کے جنتی ہوں گے جو نعمتوں میں مشغول ہو کر اس طرف سے غافل ہو گئے تھے,
मस्त अलस्त वाले तो हर वक्त उधर ही मुतवज्जे रहेंगे कि दीदार रब में मशगूल रहेंगे। तो बहरहाल मिरकात में इसके अंदर ज़रा एक पॉइंट और इस मामले से रेस किया गया है और यहाँ तक कि इनसे रब हिजाब फरमाएगा और उसका नूर बाकी रहेगा। तो अब इससे मुतालिक एक आखिरी बात कि जैसे आफ्ताब गुरूब होने के बाद इसका नूर बहुत देर तक रहता है, या बाज़ उलमा ने कहा कि ये मतलब है कि इनके जिस्म और रूह और दिल पर उस नूर की तजल्ली रहेगी। तो ये मुख्तलिफ उलमा ने इसकी तशरीहात की हैं कि ये तशरीह ज़्यादा जो है वो बासर मालूम होती है कि रब के नूर की तजल्ली का असर उनके जिस्म अरवाह पर रहेगा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। बहरहाल एक तालिबे इल्म आदमी हूँ, हो सकता है ये बड़ी मुश्किल अहादीस मुबारका हैं, इनको इनका हक़ मैं अदा कर पाया नहीं कर पाया मुझे नहीं पता। मैंने अपनी तरफ से एक तालिबे इल्माना कोशिश की है, अब हो सकता है कोई भूल चूक मुझसे हो गई हो तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह में जो है माफ़ी चाहता हूँ। मैंने एक तालिबे इल्माना कोशिश की है बड़ा डरते डरते संभलते संभलते, ये बड़े मुश्किल मौजूआत होते हैं, इनकी तशरीहात फिर उलमा की शरह सामने रख के फिर बयान करनी पड़ती है। तो एनीवे आप भी अब कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये कोशिश कैसी लगी। ये मैं तो बहुत डरते डरते ये दीदार इलाही से मुतालिक मैंने इतने सारे दुरूस दिए हैं, वरना उमूमन मैं इतनी तफसील में इस मौजू पर जाता नहीं हूँ, कोशिश करता हूँ, क्योंकि यही होता है ना कि बंदे को ख्याल करना चाहिए, एहतियात करनी चाहिए। बाज़े मौजूआत जो है वो बड़े डेलिकेट होते हैं और उसको फिर उलमा बयान करें तो बयान करते हुए अच्छे लगते हैं। मैं एक आम आदमी हूँ, छोटा आदमी हूँ, एक दीन की खिदमत कर रहा हूँ, अल्लाह ताला कबूल करे। और बस आप दुआओं में याद रखें, अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को, ख़ताओं को, लग्जिशों को, दानिस्ता नादानिस्ता जो भी हुई हैं अल्लाह मुझे माफ़ करे। और अगर मुझसे कोई ज़मीन में कोई भूल चूक हो गई हो या आपको लगा हो कि भाई ये बात, तो बहरहाल आप से भी यही मेरी है कि एक तालिब-ए-इल्म आदमी हूँ। तो एनीवे आप बता दीजिएगा कि अगर आपको ऐसा लगता है, लेकिन मैंने अपनी तरफ से एहतियात की कोशिश की है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है, दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आपको रिमाइंड कराता चलूँ कि सैयद साद कादरी इंग्लिश चैनल एक है, और इसी तरह मैंने अभी रिसेंटली सैयद साद कादरी कुरान रेसिटेशन का चैनल भी लॉन्च किया है। तो इन दोनों चैनल्स को विज़िट करना, इन्हें सब्सक्राइब करना, इनमें वीडियोस देखना ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।